नमस्कार। आप सभी का स्वागत है योग और स्वास्थ्य पर आधारित हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। मैं हूं आपके साथ आपका साथी विकास। दर्शकों, स्वस्थ विचार कार्यक्रम एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें आपको रोगों से संबंधित जानकारी दी जाती है, आपको स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी दी जाती है कि कैसे हम अपने सेहत को बेहतर रख सकते हैं, अपनी तंदुरुस्ती को बरकरार रख सकते हैं। और ये सभी चीज़ें हमारे लिए इसलिए भी ज़रूरी हैं क्योंकि हमारे सभी के पास इतना समय नहीं हो पाता कि हम विशेष तौर पर बहुत ज़्यादा अलग से समय निकालें अपने शरीर के लिए, परंतु हम कुछ बदलाव, कुछ सुधार और कुछ चीज़ें शामिल कर सकते हैं अपनी दिनचर्या में। क्या हैं वो चीज़ें, कैसे हम अपने रोगों को पहचानें और उनका करें उपचार, ये सारी चीज़ें आपको इस कार्यक्रम में बताई जाती हैं। और इन सभी विषयों में हमारा मार्गदर्शन करते हैं जाने माने असाध्य रोग निवारक गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। तो आइए सबसे पहले गुरु जी का स्वागत करेंगे और कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। गुरु जी नमस्कार। नमस्कार। ये कार्यक्रम आप सभी के लिए हम लेकर आए हैं और हम चाहते हैं कि आप इस कार्यक्रम का हिस्सा बने। यदि आपके साथ किसी भी तरह का कोई रोग है, शारीरिक कष्ट है, तो आप इस कार्यक्रम में सीधे जुड़ सकते हैं। हमें कॉल करें या आप हमें व्हाट्सएप के जरिए अपना मैसेज भेज सकते हैं। व्हाट्सएप मैसेज में आपको लिखना है अपना नाम, उम्र, कहाँ से बात कर रहे हैं और पूरा सवाल। और साथ ही साथ आपको याद दिलाते हैं कि जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठें तो कॉपी और पेन भी साथ में ज़रूर लेकर बैठें। नुस्खे उपचारों को आप लिख लें ताकि आपके साथ ये नुस्खे बने रहें और आपके स्मरण में रहें, ताकि ज़रूरत पड़ने पर आप इन सभी उपचारों का प्रयोग कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के मुख्य विषय पर चर्चा। गुरु जी, आज के इस अंक में हम बात करेंगे एक भयंकर खांसी के रूप के बारे में जिसको कहते हैं काली खांसी। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, काली खांसी यानी एक विकराल रूप। तो सबसे पहले तो मैं अपने दर्शकों के लिए जानना चाहूंगा कि आखिर ये बीमारी है क्या, इसको एक खांसी को काली खांसी क्यों कहा जाता है? इसका काली खांसी का हो या कुकर खांसी का हो, एक ही बात है। अच्छा। इसमें बलगम नहीं होता, बलगम सूखा होता है अंदर। और जब ये छिड़ जाती है तो आदमी को खांसे खांसे टट्टी पेशाब भी हो जाता है। मतलब इतना प्रेशर बन जाता है? हाँ, इतना इसका होता है। और यदि ठीक समय पे उसको उपचार न किया जाए तो मृत्यु भी जल्दी हो जाती है। और आज तक काली खांसी के मरीज जिसको हो जाती है, साल 6 महीने से ज़्यादा नहीं काटता। परंतु स्वस्थ विचार में काली, गोरी, लाल कोई भी है, सब खांसी ऐसे समाप्त होती है जैसे तेज बारिश आने पे नदी में बाढ़ आके उसके किनारे साफ होते, ऐसे खांसी साफ होती, चाहे किसी किस्म की है। और इसके लिए हमें ज़्यादा लंबे चौड़े में जाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आपको मूली चाहिए ताज़ी और शलगम, इनको धोना है, छिलना नहीं है। इसका सलाद बना लो। सलाद में आप थोड़ा सा नींबू का रस डाल दो और किसी चीज़ के डालने की ज़रूरत नहीं है। अब ये उसको खाने को दें। जब वो चबाएगा, यदि उसको दांत नहीं है, चबाया नहीं जाता, तो इसका जूस निकाल लो। चमचे से थोड़ा थोड़ा जूस पीते जाए। जैसे जूस गले से नीचे उतरेगा, खांसी ऐसे समाप्त होगी जैसे जलती अग्नि में पानी डालकर अग्नि शांत होती है। और ये काली गोरी सब खांसियों को ऐसे समाप्त करती है जैसे जलती अग्नि पतंगे को नष्ट करती है। क्योंकि मूली और शलगम का जूस, नींबू का रस मिलके अंदर जाके जहाँ पे बलगम सूख चुका है और ठक ठक आवाज आ रही है, सांस लेने में तकलीफ है, जैसे तेजाब में लोहे का जंग उतारा जाता है गर्म पानी में, ऐसे अंदर से उतारती है। और काली गोरी खांसी हफ्ते में ही जड़ से समाप्त, चाहे कितनी भी पुरानी से पुरानी। परंतु इसमें खान पान पे ध्यान रखना पड़ता है। इसमें गेहूं की रोटी नहीं देते खाने को। चने पहले धो के सुखा लें, सुखा के उसको अच्छी तरह आटा पिसा लें, उसके अंदर सोयाबीन डालनी, मूंग डालने और कुछ नहीं डालना, 3 अनाज।
50 ग्राम अजवाइन और 100 ग्राम तेल। अब इसका आटा ऐसे पिसाना जो हाथ में लेके ऐसे सरके, ज़्यादा बारीक नहीं, और इसको छानना नहीं। और जितनी भूख है उतना ही आटा लेना, उसको सख्त गूंद करके खुले पानी के अंदर रख दो। इतने में आप दाल सब्जी जो भी आपने खानी है, मौसम के अनुसार जो सब्जी हैं वो सब्जी भी खा सकते हैं, परंतु पत्तेदार सब्जी ज़्यादा, और छिलने वाली सब्जियां तो उसका छिलका नहीं उतारना, नरम छिलके वाली छिलके के साथ बनानी। दालों में मूंग की दाल है, मोठ की दाल है, मरका की है, मसर की है, हरड़ की है, ये दालें छिलके वाली, धुली हुई दाल कोई नहीं। उसमें भी सिंधा या काला नमक, काली मिर्च और हल्दी डालनी, और कोई चीज़ नहीं डालनी। और दाल सब्जी मिट्टी के बर्तन में बनाएं तो सोने पे सुहागा, नहीं तो अमोनिया का बर्तन छोड़ के आप किसी भी बर्तन में बना सकते हैं, तंग मुंह वाले में, भाप में पके, खुले बर्तन में नहीं पकानी। और सब्जी तो हमेशा ही भाप में पकानी चाहिए। और दाल पे भी जिस पे बनानी है उस बर्तन पे ढक्कन होना चाहिए ऊपर। जब आपकी दाल सब्जी तैयार हो जाए तो उस आटे को सख्त गूंद के आपने पानी में रखा, उसको निकालें, दोबारा गूंदे, मुलायम हो गया आटा। अब इसकी रोटी ऐसे बननी जैसे बाजरे की रोटी होती है, मक्की की रोटी से पतली और गेहूं की रोटी से थोड़ी मोटी। जब रोटी आपकी अच्छी तरह सिक जाए तो उस रोटी को थाली में डाल दे, और उसके ऊपर जो दाल सब्जी आपने बना रखी उसको डाल दे। जितने में आपकी दाल सब्जी पकनी, उसके बाद आप 2 गिलास पानी गर्म कर लें और उसको शीशे के गिलासों में डालें, और उसमें लहसुन, प्याज, अदरक तीनों का रस निकाल के 1-1 चम्मच दोनों गिलासों में डाल के ढक्कन लगा दें। जब रस मिलाना है तो पानी का टेम्परेचर 15 से 18 डिग्री के अंदर होना चाहिए, और पानी उबाली देके तब गिलासों में रखना है। अब रोटी थाली में डाली, ऊपर से सब्जी डाली, तो 10 मिनट तक आप विश्राम करें। 10 मिनट के बाद उस रोटी को मसलें, और जो लहसुन, प्याज, अदरक का रस निकाल के कचरा बचा उसको भी उस रोटी के साथ सब्जी में मिला के खा दें। अब इसको मसल के सूप जैसा बन जाए तो सबसे अच्छा, न ग्राइयाँ भी खा सकते हैं। 2-4 ग्राई खाना खाया, ऊपर से 2 घूंट पानी पिया। खाना खाने में, पानी पीने में पूरा 1 घंटा लगाना है। उसके बाद दातन कूड़ा करके 5 मिनट के लिए वज्रासन बैठना है। फिर वज्रासन से उठ के कम से कम 20 से 25 मिनट तक आपने थोड़ी सैर करनी है। फिर उसके बाद आधे घंटे के लिए आपने सब आसन लेटना है। फिर 5 मिनट के लिए बाईं साइड करवट लें, 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लें। फिर उसके बाद सब आसन लेट के बाईं साइड को करवट लेके उठें। आपके शरीर में इतना हल्कापन आएगा जैसे आप 8 घंटे की निद्रा पूरी करके उठे, और खाना भी जल्दी पचेगा। अब आपको रोग कहाँ से आएगा? अब जो आपकी काली गोरी खांसी और समाप्त। तो क्या इस उपचार को, जो आपने अभी उपचार बताया है, क्या इसको हम समय समय पर वैसे भी कर सकते हैं, अगर बीमार नहीं भी हैं तो भी कर सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं है। अच्छा, नुकसान नहीं है, बिल्कुल। क्योंकि अक्सर ऐसा बताया भी जाता है, ऐसा बहुत सारे लोग कहते हैं कि आयुर्वेदिक जो उपचार होता है इसको ज्यादा नहीं करना चाहिए, वरना ये गर्मी भी उत्पन्न करता है, तो अपवाद। ये सब बकवास आपका है। अच्छा। आयुर्वेद में ना कोई दवाई ज्यादा गर्म है ना कोई ज्यादा ठंडी है, तर गर्म दवाइयाँ होती हैं। अब मुझे 10,000 जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ। अब मेरे पास किसी भी रोग का रोगी आता है जो परहेज करता है, दवाई खाता है, उसको 2-2.5 घंटे में 20 से 25% आराम परमानेंट मिल जाता है। और 15 दिन की दवाई से 50 से 60% आराम मिलता है। महीने 1.5 महीने में रोग समाप्त होता है, दवाइयाँ बंद होती हैं। मेरे आश्रम की दवाई सारी वो नहीं खानी पड़ती। मेरी अपनी फार्मेसी दवाइयाँ बनाने की, दवाइयाँ रजिस्टर्ड है, पेटेंट है, इनका साइड इफेक्ट कोई नहीं है। तो बिल्कुल दर्शकों, ये तो एक सीधी सी बात है कि आप यदि अपने सेहत को ठीक रखना चाहते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी है आपका खान पान। अपने खान पान को आपको बहुत बेहतर रखना होगा, तभी
आप अपने अन्य प्रकार के रोगों को जड़ से दूर कर पाएंगे। और जब रोग कोई हो जाता है तब आपको परेशानी का पता चलता है, तो ऐसे में अपनी उन परेशानियों को आप लक्षणों के आधार पर पहचानें और फिर उसका आप उपचार करें। क्या उपचार करना है, उसके लिए ये कार्यक्रम है, आपको रोजाना चीजें बताई जाती हैं। इन उपचारों को आप लिख जरूर लिया करें। जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठते हैं तो कॉपी पेन साथ में लेकर बैठेंगे तो आप लिख पाएंगे जो भी उपचार आपको बताए जाते हैं, और ये आपके समय पड़ने पर बहुत ज्यादा काम आएंगे। ये उपचार आप इनका सही सदुपयोग कर सकते हैं। हालांकि ऐसे नुस्खे और उपचारों को यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो स्वस्थ विचार पुस्तकों के जरिए भी पढ़ सकते हैं। इन पुस्तकों को गुरुजी ने अपने कई वर्षों के अध्ययन और अनुभव के बाद तैयार किया है। तो ये पुस्तकें आप घर बैठे कोरियर या डाक के माध्यम से मंगवा सकते हैं। इसके लिए आपको हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करना होगा। नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर है। और दर्शकों, यदि आप भी इस कार्यक्रम से जुड़ना चाहते हैं, कोई भी ऐसा सवाल है जो आपके जहन में है अपने शारीरिक कष्टों को लेकर, तो आप हमें कॉल करें या आप हमें व्हाट्सएप के जरिए भी अपना मैसेज भेज सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, और जो व्हाट्सएप मैसेजेस हमें दर्शकों ने भेजे हैं हम उनको इस कार्यक्रम में जरूर शामिल करेंगे। मयंक जी हैं, नई दिल्ली से बात कर रहे हैं, उम्र है 38 वर्ष, और कहते हैं गुरुजी प्रणाम। इनका सवाल है, सिर के बाल और दाढ़ी के बाल इनके सफेद होते जा रहे हैं। अभी इतनी तो उम्र भी नहीं हुई है कि बहुत ज्यादा सफेद हो चुके हैं। देखिए, जब नज़ला किसी का ज़्यादा बढ़ जाता है तो बालों पे इसका